मारो। इंजन इसका ये स्टार्ट है अभी ये, और काफ़ी ज़्यादा ये इंजन मिशिंग कर रहा है। ये देख सकते हो कैसा मिशिंग कर रहा है ये। इसमें कोई इसका इंजेक्टर जो है ना काम नहीं कर रहा है बराबर, काफ़ी ज़्यादा मिसिंग है इसके अंदर। और इसके लिए इसमें नॉकिंग का साउंड है कर करके, तो मैं इसको भी चेक करने वाला हूँ। तो इसका मैं पहले इसका ये फिल्टर ये बाहर निकालता हूँ। तो इसे मैं स्कैन करके भी चेक कर लूँगा इसमें क्या फॉल्ट कोड दिखा रहा है अपने को। तो यहाँ से सिस्टम डायग्नोसिस कर लूँगा अपना 60 पिन है, और सिस्टम सिलेक्शन में जाऊँगा। उसका इंजन, सिस्टम, ट्रांसमिशन, क्रूज कंट्रोल, तो उसका इंजन को मैं रीड कर लेता हूँ। ECM इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में देखता हूँ क्या फॉल्ट कोड है। कैडेट कंट्रोल मॉड्यूल बैग। तो यहाँ पे देख सकते हो अपना इसमें रीड द फॉल्ट कोड, और यहाँ से निशान सेलेक्ट करेंगे, निशान ओके। तो यहाँ पे अपना P0 203 का आ रहा है अपना इंजेक्टर सर्किट ओपन, सिलेंडर 3 का दिखा रहा है। तो करंट में दिखा रहा है, देख सकते हो, या तो ओपन है या वायर कट गया हो या तो ख़राब हो। सिस्टम वोल्टेज लो दिखा रहा है, और इसमें बैटरी भी डाउन है इसका, इधर देख सकते हो। ये मेरी गाड़ी बंद किया ये। देख सकते हो ये बैटरी भी इसका डाउन है। ये गाड़ी काफ़ी दिन से खड़ी हुई थी, तो बैटरी इसका चार्ज भी नहीं हुआ है। चार्ज बैटरी भी चेक करना पड़ेगा। और इसका 3 नंबर इंजेक्टर का अपने को प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो इसे मैं चेक कर लेता हूँ। वायर कटा है या ओपन कपलर जो भी कुछ है, या तो फिर इंजेक्टर ख़राब होएगा। हाय फ्रेंड, तो ये कार है निशान का ट्रेमर, जो कि यहाँ पे देख सकते हो। इसका फिल्टर में हीटर कोयल लाइट, चेक इंजन लाइट, प्लस रेड कलर में भी चेक इंजन लाइट आ रहा है। देख सकते हो एक येलो आ रहा है, एक रेड आ रहा है, उसमें स्टॉप लिखा हुआ आ रहा है। और कार को मैं भी ब्रेक डाउन के लिए आया था, तो कार को मैं जब मार के स्टार्ट करके लेके जा रहा हूँ अभी गैरेज पे। एक्चुअली इसमें इसका इंजेक्टर जो है ना काफ़ी ज़्यादा नॉकिंग कर रहा है, कड़कड़ आवाज़ कर रहा है। और कोई इंजेक्टर इसमें वीक काम कर रहा है, प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, इंजन में मिशिंग ज़्यादा है, तो आवाज़ भी काफ़ी ज़्यादा है इसमें। जो कि इधर आप सुन सकते हो इसका आवाज़। कड़कड़ का पूरा आवाज़ मार रहा है, तो इसमें प्रॉब्लम है। तो पहले मैं इसे स्कैन करूंगा इसका कौन सा इंजेक्टर में प्रॉब्लम है, या कोई इसका सेंसर में। इधर देख सकते हो मैं ड्राइव कर रहा हूँ, ये कैसा आवाज़ आ रहा है देख सकते हो। टक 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 पूरा मार रहा है, ये आवाज़ सुन सकते हो आप। तो इसमें ये प्रॉब्लम है। तो मैं इसे फाइनली गैरेज पे ले रहा हूँ, देखता हूँ इसमें कौन सा इसका इंजेक्टर वीक काम कर रहा है। ये इंजेक्टर ही पूरा आवाज़ मार रहा है कड़कड़ करके, पूरा काफ़ी ज़्यादा नॉकिंग है इसके इंजन में। और ये सब लाइट भी इसके क्लच मीटर में। तो मैं इसे गैरेज पे लेके चेक करता हूँ। आवाज़ आप सुन सकते हो कितना ज़्यादा मार रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका भी हमने ऊपर का सब कवर खोला, और इसमें अपने को 3 नंबर इंजेक्टर इसका ओपन दिखा रहा था। और वायर तो किधर कटा हुआ कुछ दिख नहीं रहा इधर पे इसका। ये 2 नंबर का है, ये 3 नंबर का वायर ये है, और ओपन कपलर करते इसका। अच्छा, इसमें कुछ डीजल भिगा हुआ लग रहा है ना इसके स्विच, तो इसके 3 नंबर में दिखा रहा है प्रॉब्लम अपने को। निकल जरा ये बार इसका क्या है ना, करंट चेक कर लेंगे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर इसे वोल्टेज बरोबर है तो फिर इसका ये कॉइल ख़राब हो गया होगा, शॉर्ट हो गया होगा। दबाओ लोग, हाँ निकालो, निकल रहा है, बहुत पकड़ लिया यार, बहुत जाम है ये। तो इसे एक बार वापस से जंप करके मैं स्टार्ट करके चेक करता हूँ। करो स्टार्ट में, आ रहा है
रुको, मारो। यहाँ पे इसके इंजेक्टर का प्रॉब्लम है, इसमें 2 इंजेक्टर का प्रॉब्लम है। एक 2 नंबर की प्रॉब्लम है और 3 नंबर का ही प्रॉब्लम है। यहाँ पे लीकेज हो रहा है, देखिए यहाँ पे लीकेज भी है और कोई बड़ा 3 नंबर का आ रहा था, 2 नंबर वाला भी इंजेक्टर ख़राब है। मैं निकाल के रखा हूँ, देख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है इससे। तो 2 इंजेक्टर का प्रॉब्लम, लेकिन चारों को सर्विस कराएंगे। बंद कर दो भाई। तो इसका ये हमने इंजेक्टर का सर्विस करा लिया और इसमें अपने को एक चेंज करना पड़ा। इसमें एक कॉइल ख़राब था जिसका ये हम कोड यहाँ पे है, देख सकते हो, ऊपर भी रहता है। तो इसका एक कॉइल जो ख़राब था इसको हमने रिप्लेस किया और बाकी का इंजेक्टर जो था इसको हमने सर्विस करा के लिया है, जो कि यहाँ देख सकते हो। तो ये इसका इंजेक्टर है जो फाइनली इसके अंदर हम फिटिंग कर रहे हैं। इसको भी अंदर हमने क्लीन कर लिया, इधर अंदर क्लीन करना रहता है और वाइशर सारे नया लेना रहता है। तो इसका वाइशर भी कभी भी आप इंजेक्टर सर्विसिंग वगैरह कराने के लिए खोले तो कभी भी वाइशर ना ये नया डाल देने का, तो फिर क्या कंप्रेसर लीकेज का प्रॉब्लम आने लगता है। तो हमने चारों वाइशर भी नया लिया हुआ है और ये इससे भी हम इसमें इंस्टॉल करेंगे, यानी फिटिंग करेंगे। फिटिंग करके फिर इसे स्टार्ट करके हम चेक करते। पहले मैं इसे फिटिंग कर रहा हूँ, देख सकते हो। तो ये देख सकते हैं इस तरह ये फिटिंग होगा इसका इंजेक्टर। तो हम उसका सारा इंजेक्टर फिटिंग करते, तो इस तरह से फिटिंग होएगा। ये मार सेल्फ मार। मार सेल्फ मार, बस रहने दे, हो गया। इसके सारे कपलर अभी हम लगा देंगे। इसमें एक इंजेक्टर का कॉइल चेंज हुआ है इसमें। इसका भी एयर फिल्टर लगाता हूँ, फिर कार स्टार्ट होएगा। ये कर स्टार्ट अभी रुक जा, एयर फिल्टर लगाता हूँ। कर स्टार्ट कर। ये टेम्पररी लगा एयर फिल्टर इसका सिर्फ। और पहले ये काफ़ी नॉकिंग करता था, टक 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 पूरा टक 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 करके पूरा आवाज़ आता था इसमें। ये सब हमने लगाया नहीं, खाली स्टार्ट करने के लिए लगाया हुआ है। फिर रिटर्न चेक करना है लीकेज वगैरह, तो लीकेज तो रहेगा नहीं, फिर भी एक बार चेक कन्फर्म करना रहता है। एयर फिल्टर उधर से निकलेगा तो कार बंद हो जाएगा। ये तो इंजन तो अपना एकदम से साइलेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हो। पहले काफ़ी टक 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 करके आवाज़ करता था और अपना इंजेक्टर वर्क नहीं करता था। तो इसमें इंजेक्टर हमने सर्विस कराया, एक का कॉइल ख़राब था, कॉइल रिप्लेस किया इसका। और इंजन एकदम स्टेबल है अभी, जो यहाँ पे देख सकते हो। तो इसको एक 5 से 10 मिनट गाड़ी को स्टार्ट रखेंगे, थोड़ा चेक करेंगे, फिर इसे पूरा कंप्लीट फिटिंग कर देंगे ये। और प्रॉब्लम तो अपना सॉल्व हो गया, जो कि यहाँ पे आप देख ही सकते हो। इंजन कितना स्टेड है, देख सकते हो। पहले काफ़ी इंजन वाइब्रेशन करता था और मिशिंग करता था और नॉकिंग भी आता था काफ़ी। तो रिटर्न चेक कर लेता हूँ यहाँ पे मैं। तो कोई लीकेज तो अपने को यहाँ पे दिख नहीं रहा है, जो कि यहाँ देख सकते हो। पहले वहाँ इंजेक्टर से भी लीकेज होता था, 3 नंबर इंजेक्टर से भी लीकेज था, रिंग से। और यहाँ पर ये भी देख सकते हो, पहले यहाँ पे एक चेक इंजन लाइट और आ रहा था, यहाँ पे स्टॉप, यहाँ पे एक चेक इंजन लाइट और आ रहा था, स्टॉप लिखा हुआ। वो ऑटोमेटिक चला गया, अभी मैंने स्कैन किया नहीं ये, बट ये भी चले जाएगा। तो मैं कार को वापस से ऑफ करके स्टार्ट करके चेक कर लूँगा। तो मैं स्टार्ट ऑफ करके दिखाता हूँ रिटर्न में। ये ऑफ़ किया और ये इग्निशन ऑन किया, ये देख सकते हैं इंजन स्टार्ट है ये।
वापस से ऑफ किया और ये वापस से स्टार्ट किया। ये जो चेक लाइट आ रहा है मैंने वहाँ पे मैप सेंसर का कनेक्शन निकाल के रखा हुआ है, इसके लिए आ रहा है शायद, तो वो भी चले जाता। ये देख सकते हो स्टार्टिंग बरोबर है। ये मैं बाहर से भी दिखाता हूँ आपको। ये अपना कनेक्शन निकला हुआ है इसके लिए, तो चेक लाइट आ रहा है, तो ये बाद में लगाता हूँ। बंद कर, बाहर से भी दिखा देख सकते हो। स्टार्ट कर, बंद कर, वापस से स्टार्ट कर। तो स्टार्टिंग एकदम परफेक्ट है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो। हाय फ्रेंड, तो आपने देखा इस कार में एक्चुअली क्या प्रॉब्लम था। इसका जो इंजेक्टर का इशू था, तो उसमें हमने एक इंजेक्टर का कॉइल का प्रॉब्लम था, तो कॉइल को रिप्लेस किया और बाकी के इंजेक्टर सर्विस करा के लिए। और कार अभी अपना एकदम परफेक्ट स्टार्ट है, कोई होम इसमें वाइब्रेशन और मिसिंग कुछ भी नहीं है, ना ही नॉकिंग कर रहा है। तो गाइस जो प्रॉब्लम था इसमें इसके इंजेक्टर का प्रॉब्लम था। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।